just to know. Hi guys, hope all of you are doing great. And as you all know, today we are going to do ICSC ka endocrine glands. ठीक है, वेरी गुड गाइज. तो वी विल बी डिस्कसिंग, फोकस ओवर हियर, विल बी डिस्कसिंग इंपॉर्टेंट ग्लैंड, दैट इज पिट्यूटरी, थायराइड, पैंक्रियाज एंड इज गाइज एड्रेनल ग्लैंड, बिकॉज दीज आर देयर इन द सिस्टम एंड द बुक. समटाइम्स लेटर बिकम्स नेवर, डू इट नाउ, दैट इज व्हाई वी आर डूइंग इट नाउ ओनली गाइज. वी आर कवरिंग ऑल द सिलेबस, एवरीथिंग वी विल बी कवरिंग ओवर हियर गाइज ऑन दिस फेवरेट चैनल, है ना. तो आई गेव यू होमवर्क इन द लास्ट क्लास, ओके. Yes guys, I had given homework in the last class ki which gland is called as a master gland and why exactly guys. The answer is pituitary is called as a master gland because it controls functioning of the other glands, hai na bachche. Very good, Akshay Kumar Roy ne sahi jawab diya tha, Tanushree Roy ne sahi jawab diya. To both of you, are you guys sisters or brother and sister, aisa hai kya batana mujhe, theek hai. Yes, hey beta, pituitary is referred as a master gland because it controls activity of the other gland like thyroid, testis, ovaries, adrenal gland and all these things. Right? Alfia Shahnawaz ji ne bhi answer diya hai. Anurag Verma, inka chashma dekh rahe ho kitna cool hai. Anurag Verma ka chashma. Yes, thank you Anurag Verma. Thank you Alfia beta. And yes, what are we gonna do today guys? Hum aaj kya karne wale hain? Hum pituitary ke bare mein padhenge. Pituitary ke hormones ke bare mein padhenge. Hai na, disorders ke bare mein padhenge. Adrenal gland. Yes, pancreas. एंड ऑब्वियसली थायराइड, मतलब वी विल सी ग्लैंड क्या हॉर्मोन्स बनाता है, उनके फंक्शंस क्या है और अब क्या क्या अबनॉर्मेलिटीज हो सकती है. ओके, वेरी गुड. यस, तो या लेट्स टॉक अबाउट द पिट्यूटरी और द मास्टर ग्लैंड बेटा. ठीक है, सबसे पहले पिट्यूटरी की अगर बात करते हैं, है ना. वेरी गुड, वेयर इज इट प्रेजेंट बेटा? इट इज प्रेजेंट इन द ब्रेन. एक पीनट की शेप में होता है, इफ यू कैन सी, देख रहे हो ये पीनट की तरह होता है. इट इज प्रेजेंट इन द ब्रेन. वी डिस्कस्ड, हमने कल ही डिस्कस करा, इट इज कॉल्ड एज द मास्टर ग्लैंड, है ना बच्चे. इट इज कॉल्ड एज द मास्टर ग्लैंड, है ना बट इट इज पी साइज्ड विच हैंग्स फ्रॉम द बेस ऑफ द मिड ब्रेन, जस्ट वन हाफ, हाफ अ ग्राम, मतलब हाफ अ ग्राम, और बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है. इट इज ऑफ टू टाइप्स गाइस, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं. इफ यू कट द पिट्यूटरी, यू कैन सी दिस इज वन हाफ, दिस इज अनदर हाफ, मतलब दिस इज वन हाफ, दिस इज अनदर हाफ. वी विल टॉक अबाउट इट कि क्या है, बट दिस इज हाउ पिट्यूटरी इज. बेटा देखो, ये हाइपोथैलेमस है, ये वाला रीजन हाइपोथैलेमस है, ये पिट्यूटरी है. ठीक है, हाइपोथैलेमस से पिट्यूटरी कनेक्टेड है, इफ यू कैन सी, है ना, इट इज कनेक्टेड टू द पिट्यूटरी. पिट्यूटरी कंसिस्ट्स ऑफ टू पार्ट्स, दिस इज एंटीरियर पिट्यूटरी, सॉरी दिस इज एंटीरियर पिट्यूटरी, दैट इज पोस्टीरियर पिट्यूटरी, वी विल सी, है ना बेटा. चलो आगे देखते हैं. यस, तो गाइस पिट्यूटरी प्रोड्यूसेस वैरायटी ऑफ हॉर्मोन्स, जैसे कि यह थायराइड TSH, इफ यू कैन सी इट इज TSH, अगर दिख रहा है तो That is thyroid stimulating hormone, ACTH, adrenocorticotropic hormone. इनका नाम important नहीं है, बस try to understand कि how important this is. ठीक है बेटा. Then there is follicle stimulating hormone और luteinizing hormone जो कि testis और ovary पे act करता है. जैसे कि thyroid stimulating hormone TSH किस पे act करता है, thyroid पे. Adrenocorticotropic hormone किस पे करता है, adrenaline gland पे करता है. FSH follicle stimulating hormone और LHH luteinizing hormone किस पे act करता है, it acts on the testes and the ovaries. Growth hormone on the entire body. Prolactin on the milk producing gland. Endorphins, these are pain receptors present in the brain. ठीक है, तो it is very important gland. मतलब that is why we were talking about anterior pituitary. As I told you, yes, this is the anterior pituitary. This is the posterior pituitary. As I was telling you, तो बेटा anterior pituitary बहुत ही important है. It has various functions in the body. है ना, very good. तो guys, do you know about the prosubscription? वेदांतों के prosubscription में पढ़ता आपको, हाँ. तो गाइस, हियर वी प्रॉमिस यू गेन 100% नॉलेज एंड स्कोर 100% मार्क्स. लाइक वी प्रॉमिस गारंटीड स्कोर इंप्रूवमेंट. गारंटीड स्कोर यू लाइक सर, अच्छा इसमें क्या होता है बेटा, इफ यू गेटिंग 60% यू विल डेफिनेटली गेट 70 आया तो 80% लक. यू लाइक सर हाउ बेटा, बिकॉज ऑफ दिस अमेजिंग मेथोडोलॉजी. Here you get unlimited live classes with high level of quizzes which will make you to think. ठीक है, and we are gonna be launching guys special crash courses and revision batches. There will be special revision batches. If you feel कि you have not done anything अभी तक,
दिस इज द बैच फॉर यू गाइज, दिस विल बी वेरी मच फोकस्ड ऑन एग्जाम्स, मतलब एग्जाम में द होल फोकस विल बी टू हेल्प यू मेक गेट मोर स्कोर वट एवर यू वांट टू गेट. यस एंड गाइज कम्पीट विद द स्टूडेंट्स थ्रू आउट द वर्ल्ड. And yes, live quizzes, just like Menti quiz, you know about that, right? We every day have quizzes in our classes and students love that. Trust me guys, I teach the best part of our system. What students feel is ki bhaiya quiz sir, quiz bahut maza aata hai. Yes, premium downloaded handwritten notes also you will get over there. You can get all your doubts solved guys. You don't know. Aapko hamari class ki doubt solving dekhni chahiye, theek hai? Hans hans ke mar jaoge aap log. Itni I myself cannot control why so itne doubts aate hain and you cannot imagine the doubts which I solve. ठीक है कितने type के doubts मैं solve करता हूँ. ठीक है अगर कोई बच्चा मेरी class का है तो do let us know. ठीक है बताओ बाकी बच्चों को कि how much seriously we take each and every doubt of yours. Moving forward, yes guys, do you get access to all the micro courses? Micro courses मतलब chapter wise भी आप पढ़ सकते हो if you want to study. And more at a price of less. Yes guys, you can use this ARA code PRO. To get 50% discount guys, abhi for this 5-10 days there will be 50% discount on all these courses. I would highly recommend this 3-month course kyunki abhi 3 months hi bache hain, to ab 3 month course lete ho, but if you are very sure about Vedantu you can definitely take up a 6 month course. Yes guys, 3 month course will cost you around 9 rupees per day. It will cost you around 9 rupees per day, which is very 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 affordable I must say. ठीक है वेरी गुड. तो लेट अस टॉक अबाउट गाइस पिट्यूटरी ग्लैंड. पिट्यूटरी ग्लैंड का गाइस सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हार्मोन इज विच यू मस्ट बी अवेयर ऑफ इज ग्रोथ हार्मोन. ग्रोथ हार्मोन इज द हार्मोन गाइस है ना विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द इंक्रीज इन द लेंथ ऑफ द बॉडी. पिट्यूटरी हार्मोन का होता है ब्रेन में होता है. ये क्या करता है ये मास्टर ग्लैंड ये बहुत ज्यादा हार्मोन्स बनाता है जो मेरे थायराइड को भी कंट्रोल करता है, एड्रेनल ग्लैंड को भी कंट्रोल करता है, टेस्टिकल्स, ओवरीज, इट कंट्रोल्स एवरीथिंग. बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन विच यू नीड टू बी नोइंग राइट नाउ इज ग्रोथ हार्मोन. ठीक है ग्रोथ हार्मोन में क्या होता है गाइस, इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द इंक्रीज इन द लेंथ. तो इफ ग्रोथ हार्मोन ज्यादा बन जाता है तो इट लीड्स टू जायजेंटिज्म लाइक दिस. इफ इट इज प्रोड्यूस लेस इट लीड्स टू ड्वार्फिज्म लाइक दिस. हाइपर मतलब गाइस एक्स्ट्रा सेक्रीशन, हाइपो मतलब लेस सेक्रीशन. ठीक है जायजेंटिज्म ओवर सेक्रीशन लीड्स टू जायजेंटिज्म, लो सेक्रीशन लीड्स टू, देखा आपने देखा ना कुछ सम चिल्ड्रन आर वेरी टॉल, अब नॉर्मली भी टॉल हो जाते हैं. ठीक है तो दैट इज दिस. देन ओवर सेक्रीशन कैन ऑल्सो लीड टू यस गाइस एक्रोमेगैली. एक्रोमेगैली मतलब इंक्रीज साइज ऑफ द फेस, मतलब ब्रेन थोड़ा बड़ा होता है, इंक्रीज साइज ऑफ द ब्रेन. आपने मतलब I don't know whether I should take names or not, but there's a famous WWE fighter if you know. तो मतलब you know क्या कहते हैं मतलब bigger faces basically that is acromegaly. Then guys देखो एक होता है posterior pituitary. This was anterior pituitary हमने देखा था. Posterior pituitary also produces two types of hormone ADH. इसके बारे में हमने पढ़ा था. Yes guys anti diuretic hormone कहाँ पे पढ़ा था? We studied it in the excretory system. We studied it when we were doing excretory system. What do they do guys? They help in absorption of water in the body. मतलब अगर अगर मैं डेजर्ट में घूम रहा हूँ मेरी बॉडी में वाटर खत्म हो गया तो what will do? What will happen? ADH will be released by my body and water will be absorbed back from the urine. तो urine will be concentrated. Same, I'll imagine I'm in Himalayas. It is very cold. So my body does not need much water. And that time the ADH secretion will be less. So the water will not be absorbed and the urine will be very dilute. तभी urine dilute होता है in winter. In summers, the urine is concentrated. क्यों? तो ADH will be produced in summer or winter? Tell me in the comment box. ठीक है बेटा? Very good. Then there is oxytocin. Oxytocin क्या करता है बेटा? It causes contraction of the female uterus when the mother is giving birth to the baby. तो ये कौन बनाता है? ये भी हमारा pituitary से आता है. है ना बच्चे? Very good. As I told you, oxytocin. है ना बेटा? OT क्या कहते हैं इसको? Triggers uterine contraction during the child birth ताकि baby बाहर आ जाए mother की uterus से. ADH is also called as vasopressin. मतलब जैसा कि घर का नाम और स्कूल का नाम होता है ना तो वैसा इसका घर का नाम वैसोप्रेसिन है. स्कूल में इसको एंटी डायरेटिक हार्मोन बोलते हैं. इट हेल्प्स इन रिटेंशन ऑफ वाटर इन द किडनी और द यूरिन बेसिकली. वेरी गुड बेटा देखो अब फ्रीक्वेंट यूरिनेशन मतलब अगर आपकी बॉडी में ADH कम होगा तो इट विल लीड टू हाई अमाउंट ऑफ यूरिनेशन. इफ ADH इज हाई इट विल कॉज अब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर एंड द यूरिन प्रोडक्शन विल बी लेस. है ना बेटा? वेरी गुड. तो डायबिटीज दो तरह का होता है बेटा. एक होता है डायबिटीज मेलिटस जिसमें ग्लूकोज की लेवल बढ़ जाती है.
विद द डायबिटीज इनसिपिडस, इसमें क्या होता है लो प्रोडक्शन ऑफ ADH लीडिंग टू एक्सेसिव यूरिनेशन, है ना बच्चे। स्कूल क्लोज ड्यू टू कोरोना वायरस स्टूडेंट्स, मैं तो तेरे को बुरा समझता था बट तू तो भला मानुस निकला, मतलब क्या गाइस आप कोरोना को भला मानुस मानते हैं कि उसने छुट्टी करा दी इतने महीने की, बट आई गेस अब तो आप लोग भी बोर हो गए, आई गेस यू गाइस वांट टू गो टू स्कूल रादर देन स्टेइंग एट होम, है ना, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग गाइस। मतलब पहले स्टार्टिंग में अच्छा लगा कि हाँ यार एक महीने की छुट्टी एंड ऑल, बट अभी तो 7-8 महीने हो गए, अब तो एवरीवन वांट्स टू गो टू स्कूल, अब सारे बच्चे अपने मम्मी पापा से परेशान हो, कहते यार अब छोड़ दो अब मेरे को जा रहे तो स्कूल, इससे अच्छा तो स्कूल में टीचरों की डांट ही अच्छी थी, मम्मी पापा की डांट से अच्छी। यस गाइस, तो और देखेंगे आज हम, ठीक है, मेनली वी विल बी टॉकिंग अबाउट थायराइड ग्लैंड, पैनक्रियास एंड ओवरीज एंड टेस्टिकल्स, नहीं टेस्टिकल्स करेंगे, एड्रेनल ग्लैंड के बारे में बात करेंगे, ठीक है, टेस्टिस के बारे में नहीं पढ़ेंगे। पैनक्रियास बेटा, अभी पैनक्रियास ना इट्स अ मिक्स्ड ग्लैंड, ये इसको मिक्स्ड ग्लैंड कहते हैं हम, क्यों बेटा ये दो है, ये एंडोक्राइन ग्लैंड भी है एक्सोक्राइन ग्लैंड भी है, मैंने आपको लास्ट क्लास बताया ना एंडोक्राइन का मतलब बताया, मतलब जो अपना ब्लड में रिलीज करते हैं और जो एंजाइम रिलीज करते हैं, एक्सोक्राइन जो पाइप से रिलीज करता है एंड दे रिलीज, यस गाइस सॉरी, एंडोक्राइन हार्मोन रिलीज करते हैं रिलीज इन द ब्लड एंड एक्सोक्राइन दे रिलीज एंजाइम थ्रू द पाइप्स, तो बेटा ये बहुत है बोथ है, ये पैनक्रियाटिक जूस भी बनाता है, पैनक्रियाटिक जूस which is released in the digestive system, और ये insulin and glucagon भी बनाता है, which yes guys what does it do, it helps in yes maintaining the glucose level in the body, है ना बेटा, very good। तो जैसे कि मैंने बताया जो hormone secreting cell होते हैं ना बेटा, इनको हम दो तरह से कहते हैं, actually तीन तरह से, they are alpha cells, beta cells and the delta cell। अल्फा सेल ग्लूकागन बनाते हैं, बीटा सेल इंसुलिन बनाते हैं एंड डेल्टा सेल सोमैटोस्टेटिन बनाते हैं। देखते हैं आगे क्या, इंसुलिन क्या करता है बेटा, इट लोअर्स द ब्लड ग्लूकोज लेवल, ये ब्लड के ग्लूकोज को लो करता है, कम करता है, ठीक है। तो व्हाट इज हैपनिंग गाइस, इट इज प्रोड्यूस्ड बाय द बीटा सेल्स, है ना, इट चेक्स द लेवल ऑफ राइस, मतलब अगर ब्लड में ग्लूकोज बढ़ गया है तो एकदम से इंसुलिन रिलीज होगा, उसको कम करेगा, है ना बेटा। हाउ डज इट डू दैट, इट प्रमोट्स यूटिलाइजेशन बाय द बॉडी रिड्यूसिंग द ब्लड शुगर लेवल, मतलब देखो गाइस इसको शुगर कम करना होता है ब्लड में, तो ये करेगा ये सेल्स को कहेगा जल्दी से शुगर यूज कर लो, शुगर को यूज करवा देगा, और क्या करेगा, ये क्या करेगा, शुगर को कन्वर्ट कर देगा ग्लाइकोजन में, और लिवर को बोलेगा कि स्टोर कर लो, मतलब ये लिवर है ना हमारा, ये हमारा फ्रेंड है लिवर, तो इंसुलिन कहेगा लिवर को भैया जो ग्लूकोज ब्लड में ज्यादा हो गया है प्लीज स्टोर इट इन द फॉर्म ऑफ ग्लाइकोजन, प्लीज कन्वर्ट द शुगर इनटू ग्लाइकोजन एंड स्टोर इट, समझ पा रहे हो, इसको मतलब पैक करके स्टोर कर लेता है। अब अगर इंसुलिन कम बॉडी में प्रोड्यूस होता है तो क्या होता है बेटा, इनसफिशियंसी लीड्स टू डायबिटिक मेलिटस, ADH की कमी से क्या होता है डायबिटीज इंसिपिडस, यहां क्या हो रहा है डायबिटीज मेलिटस, ठीक है, दैट इज शुगर, वो जो कहता है ये होता है शुगर वो वाला, ठीक है। हाइपरग्लाइसीमिया, इसमें क्या होता है हाई ब्लड ग्लूकोज लेवल इन द ब्लड, यूरिन में शुगर आने लगता है, व्हाट हैपेंस ओवर हियर, यू स्टार्ट गेटिंग शुगर इन द यूरिन, थर्स्ट, बहुत ज्यादा प्यास लगती है ना बेटा, ड्राई माउथ, ब्लर्ड विजन, फटीग, थकना, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, हंगर एंड इंक्रीज्ड थर्स्ट, इंक्रीज्ड थर्स्ट और मतलब यू नो प्यास लगती रहती है। ओवर सेक्रेशन ऑफ इंसुलिन क्या करता है बेटा, ये करता है हाइपो, देखो मैंने बताया ना हाइपर मतलब ज्यादा, यस, और लेस प्रोडक्शन इज कॉल्ड एज हाइपो, बट हाइपर सेक्रेशन ऑफ इंसुलिन लीड्स टू हाइपोग्लाइसीमिया, मतलब इंसुलिन ज्यादा ही हो गया आपकी बॉडी में तो ग्लूकोज लेवल आपके ब्लड में कम हो जाएगा, इट विल डिक्रीज द ब्लड ग्लूकोज लेवल, ब्रेन में एंटर इनटू अ स्टेट ऑफ कोमा, है ना, क्योंकि ग्लूकोज लेवल बहुत कम हो जाता है। यस, इफ डायबिटिक पेशेंट ने ओवरडोज कर लिया इंसुलिन का तो दे कैन बिकम अनकॉन्शियस एंड यस दे नीड टू क्विकली ईट स्वीट बिस्किट और कैंडी, आप देखें ना कभी कभी वो कैंडी खाते हैं या फिर स्वीट बिस्किट खाते हैं जब इंसुलिन ओवरडोज हो जाता है, वेरी गुड। तो गाइस ग्लूकागॉन, एज यू कैन सी देयर इज ग्लूकागॉन, दिस इंक्रीजेस द ब्लड ग्लूकोज लेवल, इंसुलिन ब्लड ग्लूकोज लेवल कम करता था ये, तो ये क्या करेगा बेटा, ये कहेगा कि भैया सेल्स अभी ग्लूकोज यूज मत करो ब्लड में कम है, या फिर ये करेगा लिवर को कहेगा भैया ग्लाइकोजन जो आपने स्टोर करा था
उसको रिलीज कर दो, कन्वर्ट द ग्लाइकोजन इनटू शुगर एंड रिलीज इट बैक इनटू द मतलब इट विल कॉज द रिवर्स प्रोसेस है ना बेटा. इट इज सेक्रेटेड बाय द अल्फा सेल, इट कॉजेस ब्रेक डाउन ऑफ द ग्लाइकोजन इन द लिवर एंड दस रेगुलेट शुगर, मतलब ये ग्लाइकोजन को कन्वर्ट कर देता है शुगर में. वेरी गुड सर. अब बात करते हैं बेटा थायराइड की. थायराइड इज प्रेजेंट इन द नेक, यहाँ पे होता है नेक रीजन अराउंड द विंड पाइप है ना बेटा. ये बाई लोब स्ट्रक्चर होता है बेटा, देखो ये दो लोब्स हैं, इट इज जॉइंट टूगेदर बाई बाई इस्थमस है ना. ये देखो ये दोनों हैं, ये एक लोब, ये दूसरा लोब बैटमैन की आंखों की तरह, ठीक है, जॉइंट टूगेदर बाई इस्थमस. ये जो जॉइन है इसको कहते हैं इस्थमस है ना बेटा. वेरी गुड. अब ये करता है, ये प्रोड्यूसेस बाय गाइस थायरोक्सिन बनाता है, ये करता है थायराइड ग्लैंड थायरोक्सिन बनाता है. इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर गाइस बेसल मेटाबॉलिज्म. आपको क्या मेटाबॉलिज्म क्या होता है बेटा, इट इज द स्पीड विद विच यू कैन यूज कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन्स एंड फैट. मतलब होता है ना कुछ लोग, आप कहते हैं ना कुछ लोग पतले होते हैं, जैसे कि जो भी खाना खाते हैं जाता कहाँ है, वो कहते हैं मेरा मेटाबॉलिज्म बहुत फास्ट है. माई मेटाबॉलिज्म इज फास्टर देन यू, दैट इज वॉट दे मीन बाई मेटाबॉलिज्म गाइस. देन वेन वी टॉक अबाउट कैल्सिटोनिन, इट रेगुलेट्स द लेवल ऑफ कैल्शियम एंड फॉस्फेट. थायराइड ग्लैंड और क्या बनाता है, कैल्सिटोनिन हार्मोन भी बनाता है. वो क्या करता है गाइस, इट रेगुलेट्स द कैल्शियम लेवल इन द बॉडी. वेरी गुड. अब जब थायराइड ग्लैंड ज्यादा हो जाता है ना, थायराइड ज्यादा हो जाता है तो एग्जोप्थैल्मिक गॉइटर हो जाता है. मतलब यू वुड हैव सीन सम पीपल देयर आईज आर प्रोट्रूडिंग आउट, इफ यू कैन सी है ना, इसमें आईज बाहर आने लगती है. इंक्रीज मेटाबॉलिक रेट, रैपिड हार्ट बीट, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होती है, आईज स्टार्ट प्रोट्रूडिंग आउट एंड forms a goiter in the neck, है ना? Guys, less secretion also causes goiter. जब body में कम होता है तो उसको goiter कहते हैं. Thyroid का hormone कम होता है तो goiter कहते हैं. ज्यादा होने पे exophthalmic, कम होने पे goiter, ज्यादा होने पे exophthalmic मतलब ex eyes, ophtho मतलब eyes, मतलब eyes बाहर आने लगती है इसमें, ठीक है. That's one thing. Let us talk about guys adrenal gland. ये कहाँ होते हैं? They are found on the top of the kidney. एड्रेनल ग्लैंड कहां पे होते हैं मेरे बच्चों? Okay. They are found on the top of the kidney. Yes, guys, very good. Very good. Adrenal glands are found on the top of the kidney. Guys, they produce a hormone called as adrenaline. क्या बनाते हैं? They produce a hormone called as adrenaline. Adrenaline is called as guys fight or flight hormone. It is called as fight or flight hormone. What is it called as fight or flight? कब आपने देखा आप कभी fight करने वाले होते हो तो suddenly the energy inside you increases. आपके अंदर बहुत ज्यादा energy आ जाती है, ठीक है. That is fight. That is adrenal gland working, guys. ठीक है. Apart from that, adrenal consists of two parts. देखो ये adrenal gland है ना. ये बेटा ये जो आउटर रीजन है दैट इज कॉल्ड एज कॉर्टेक्स एंड द इनर रीजन इज कॉल्ड एज गाइस मेड्यूला. द आउटर रीजन इज कॉर्टेक्स एंड द इनर रीजन इज मेड्यूला है ना बेटा. इट इज लाइक कैप ऑन द टॉप ऑफ द टू किडनी. एड्रेनल मेड्यूला सेक्रेट्स एड्रेनालिन. ये जो मेड्यूला है, ये जो मिडल वाला पार्ट है गाइस, दिस पार्ट इन द मिडल, it produces adrenaline which is fight or flight hormone. ठीक है, मतलब ये क्या करता है, ये adrenaline बनाता है medulla. अब वैसे फिर cortex क्या करता है बेटा, cortex एक और हार्मोन होता है देखेंगे हम, ठीक है. adrenal gland stimulated by the nerve ending of the autonomous nervous system. बेटा याद है जब हम nervous system पढ़ रहे थे मैंने बताया था there is ANS or autonomous nervous system which controls our body automatically, which is one for automatic response. तो बेटा ये कॉज करता है रिलीज ऑफ एड्रेनालिन. दिस कॉजेस रिलीज ऑफ एड्रेनालिन एट द टाइम ऑफ डेंजर. इमेजिन आई एम वॉकिंग, मुझे लायन दिख गया तो आई हैव टू रन वरना लायन मुझे खा जाएगा. तो उस वक्त मेरा ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम एड्रेनालिन को कहता है भैया जल्दी से रिलीज करो एड्रेनालिन ताकि हमारा बच्चा भाग के बच सके, ठीक है. बेटा इंक्रीज्ड हार्ट बीट, इंक्रीज ब्लड सप्लाई, मोर ग्लूकोज इज रिलीज बाई इन टू द ब्लड बाई द लिवर सो दैट आई कैन रन, आई कैन सी इससे बच के भाग सकूं मैं. आर यू गेटिंग अ पॉइंट? व्हाट इज एड्रेनालिन डूइंग? इट विल इंक्रीज द हार्ट बीट ताकि मोर
ऑक्सीजन कैन ट्रैवल, इट विल कॉज रिलीज ऑफ ग्लूकोज ताकि रेस्पिरेशन कैन हैपन, आई कैन गेट मोर एनर्जी, इट विल इंक्रीज द ब्लड सप्लाई ऑल्सो. वेरी गुड. अब एड्रेनल कॉर्टेक्स गाइस, इट प्रोड्यूसेस हार्मोन्स कॉल्ड एज कॉर्टिसोन्स. अब ये कैसा, ये केमिकल फॉर्मूला है बेटा कॉर्टिसोन का, इतना दिमाग मत लगाओ. बट या कॉर्टिसोन्स बेटा, देयर आर टू टाइप्स, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स. आपको सर ये क्या है, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स. बेटा मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स नाम में लिखा है, दे हेल्प इन मेंटेनिंग मिनरल कॉन्सेंट्रेशन. दे हेल्प इन मेंटेनिंग मिनरल कॉन्सेंट्रेशन इन द ब्लड. ये करते हैं मिनरल कॉन्सेंट्रेशन मेंटेन करने में हेल्प करते हैं. ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स ऑलरेडी जैसे दिख रहा है, ग्लूकोज की कॉन्सेंट्रेशन को मेंटेन करने में हेल्प करते हैं. मिनरलोकॉर्टिकॉइड मिनरल को मेंटेन करने में हेल्प करते हैं, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड ग्लूकोज की कॉन्सेंट्रेशन को हेल्प करते हैं मेंटेन करने में. यस गाइस, इज इट क्लियर टिल हियर, है ना, अमेजिंग. चलो आगे चलते हैं. एज आई टोल्ड यू, इंक्रीज द ब्लड ग्लूकोज लेवल, है ना, कॉर्टिकल हॉर्मोन्स, इन्फ्लुएंस फैट एंड फैट मेटाबॉलिज्म, रेगुलेट सॉल्ट एंड वाटर बैलेंस. होता है ना मिनरलोकॉर्टिकॉइड, मिनरल्स क्या होते हैं, सॉल्ट एंड वाटर. अडैप्ट बॉडी स्ट्रेस अगेंस्ट एक्सट्रीम हीट इन्फेक्शन. दे एक्ट एज सेक्स हॉर्मोन्स ऑल्सो, है ना बेटा. ओवर ग्रोथ इन द कॉर्टेक्स इन द यंग चिल्ड्रन लीड्स टू प्री मेच्योर मेच्योरिटी. मतलब अगर एड्रेनल कॉर्टेक्स आपका ज्यादा ग्रो कर जाता है तो कुछ बच्चे नहीं होते एकदम से ग्रो कर जाते हैं, बहुत ज्यादा लंबे चौड़े हो जाते हैं. दैट इज बिकॉज ऑफ दिस हॉर्मोन. वेरी गुड, दिस वेरी इंपॉर्टेंट गाइस. हाइपो मतलब लेस सेक्रीशन कॉजेस अ डिजीज कॉल्ड एज एडिसन डिजीज. अगर कॉर्टिकल हॉर्मोन्स कम होते हैं तो दिस इज कॉल्ड एडिसन डिजीज. इसमें क्या होता है, लॉस ऑफ एनर्जी, स्किन पिगमेंटेशन चली जाती है, लॉस ऑफ वेट, नौसिया, थकावट, है ना, हाइपोग्लाइसीमिया, लो ग्लूकोज इन द ब्लड, sensitivity to the cold and pain, increasing the susceptibility cold and, मतलब इतना ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, just remember one or two symptoms and remember the disease. Disease is the most important thing. This is the most important. Remember the symptom one or two. Hypersecretion, Cushing syndrome. Cushing मतलब guys थोड़ा the body gets swollen up, obesity, hyperglycemia, osteoporosis. Osteoporosis मतलब the bone becomes very weak, weakness, salt, water retention etc. Important thing, remember the disease because of hyper and hyposecretion of cortisol, cortical hormones. Great job guys, I want all of you to download the app guys. There's a free app of Vedantu, usko download kar lo, bahut hi amazing sa app hai, hai na. There you get amazing free classes. Even if you want to join some paid courses, you can use this code, and right now we are having some discount, that is 50% discount you can have. Yes. So what did we do today guys? We learned about pituitary. We learned about pituitary hormone, pituitary disorders, then adrenal gland hormone and their disorder, pancreas hormones and their disorders, thyroid gland hormones and their disorders. Okay? I hope these classes are getting used. You guys are, you know, getting benefited from these classes guys. There's a homework for you also. What is the target organ of ADH? An antidiuretic hormone which is released from the posterior pituitary. पोस्टियर पिट्यूटरी इसको रिलीज करता है, ये कहां पे जाके एक्ट करता है बताओ मुझे. यस गाइस, सो दैट्स इट फ्रॉम माय साइड. डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू द चैनल गाइस. वी आर डूइंग द एंटायर कोर्स ऑफ ICSE ऑन दिस चैनल, तो डू नॉट मिस आउट ऑन एनीथिंग व्हिच इज गोना कम ओवर हियर. एंड यस गाइस, सब्सक्राइब टू द चैनल. डू लेट मी नो इन द कमेंट बॉक्स आंसर क्या है क्वेश्चन का, एंड डू लेट मी नो आपको सेशन कैसा लगा. एंड डू नॉट फॉरगेट टू शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड लाइक द वीडियो एंड कीप स्माइलिंग. आई सी यू इन द नेक्स्ट सेशन. बाय बाय, हैव अ ग्रेट डे, टेक केयर गाइस, लव यू ऑल.